हेलो एवरीवन, मैं हूँ नेहा राव। आप लोगों के लिए लाई हूँ एक नई रेसिपी, बेबी कॉर्न सूप। अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने वेजिटेबल ले लेना है। यहाँ मैंने बेबी कॉर्न लिया है, ग्रीन चिली लिया है, बेबी कॉर्न लिया है, स्वीट कॉर्न लिया है, कैरेट लिया है, शिमला मिर्ची लिया है, एक मैंने अनियन लिया है, जिंजर और गार्लिक लिया है। इसे मैंने काट लिया है अच्छी तरीके से, आप देख सकते हो। ये मैंने बेबी कॉर्न को गोल गोल साइज में काटा हुआ है। आप भी इसी तरह से काटें, काफ़ी प्रिटी लगेगा। सबसे पहले 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर लेके थोड़ा सा पानी ऐड करें और उसे घोलकर साइड में रख दें। ये सूप काफ़ी हेल्दी है। इसे पीने से सर्दी और ये बिल्कुल गायब हो जाती है और इम्यूनिटी पावर भी मिलता है। सबसे पहले हमने 1 चम्मच बटर डाला है। अब यहीं पे हम डालेंगे हरी मिर्च और गार्लिक और जिंजर को एक साथ हम डालकर 2 मिनट के लिए भून लेंगे। गाइस, इसे सर्दी में प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा बनाना और ये काफ़ी हेल्दी लगेगा, इसीलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना ताकि आपसे कुछ मिस ना हो जाए। ये 2 मिनट हो गए हैं। अब यहीं पे हम कैरेट और शिमला मिर्ची और प्याज डालेंगे। या मैंने पहले कैरेट और प्याज को डाला है, ये दोनों जल्दी पक जाएंगे। कैरेट काफ़ी लेट से पकता है, इसीलिए गाजर को पहले डाल दें। अब बेबी कॉर्न और कैप्सिकम को बाद में डालें और स्वीट कॉर्न को डाल दें। यहीं पे बेबी कॉर्न, स्वीट कॉर्न डाल दें और इसे चला लें। अब स्वाद अनुसार नमक डालें और इसे ढक कर कुछ देर तक पका लें। इसे मैंने ढक दिया और थोड़ी देर में इसे चलाते रहें ताकि ये चिपके ना और सब्जियां अच्छे से पक जाए। आप चाहें तो इसमें और भी वेजीज इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको पसंद है। इसे मैं चलाते रह रही हूँ बीच बीच में, आप भी इसी तरीके से चलाते रहें और इसे ढक कर पका लें। 10 मिनट तक आप वेजेस को अच्छे से पका लें।
सब्जियां पक गई है। अब यहीं पे हम 3 गिलास पानी ऐड करेंगे। पानी आप अपने हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ धीरे धीरे पानी ऐड कर रही हूँ ताकि पानी का मात्रा भी ज़्यादा ना हो जाए। तो मैंने 3 गिलास पानी यूज़ किया है। अब इसे मैं ढककर पकाते रहूँगी। टूट गया है तो हम तो बाबू घर में नहीं हैं और बीच बीच में चलाते रहेंगे। तो मामी घर में अब किसको फ़ोन करें? नानी का फ़ोन से तो आवाज़ ही नहीं आ रहा है। तो हम बोले कि तो बड़ी मामी लोग करके चलते हैं। बॉइल्ड काफ़ी अच्छा से आ गया है। अब यहीं पे हम कॉर्नफ्लोर का घोल डालेंगे जिसे मैंने घोल लिया था। ब्लैक पेपर पाउडर 1 चम्मच मैंने यहाँ डाला है। ब्लैक पेपर आप कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं क्योंकि ये थोड़ा तीखा होता है। यहीं पे मैं 1 बड़ा चम्मच सोया सॉस डाल रही हूँ ताकि सूप में कलर अच्छा आए। आप इसे चाहे तो स्किप कर सकते हैं। यहीं पे मैं 1 बड़े चम्मच विनीगर डाल रही हूँ। और इसे ढक कर मैं पकाते रहूँगी। 3 मिनट के लिए इसे पकाते रहिए। आप देख सकते हो काले कलर काफ़ी अच्छा आया है। Just shut up your mouth. यहीं पे मैं ग्रीन सॉस डाल रही हूँ। इसे भी आप स्किप कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें टमाटो केचप भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो टमाटो केचप ज़रूर डालें और ऑर्गेनो लास्ट में डालें। काफ़ी अच्छा लगेगा, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। ये बच्चों के लिए काफ़ी हेल्दी भी है। आप देख सकते हो। सूप हमारा बन चुका है। बिल्कुल इसी तरीके से आप भी अपने घर में सूप बनाएं और मुझे अपना एक्सपीरियंस ज़रूर बताएं कि आप लोगों को कैसा लगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू सो मच। एंड चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच एवरीवन।